आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि टूटी हुई कुर्सी को आप कैसे जोड़ सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप लोग के घर पे जो कुर्सी है कभी कभी टूट जाती है, जो प्लास्टिक फाइबर की होती है, वो अचानक से टूट जाती है तो आप परेशान हो जाते हैं। आपको तत्काल पैसा होता है कि नहीं मौके पर, और आप ला पाएंगे कि नहीं, थोड़ा सा आपके दिमाग में थोड़ा कन्फ्यूजन होता है कि अब तो कुर्सी भी टूट के करें क्या। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ वो करना क्या है। अगर आपके पास टपारिया का पिलास होगा, जैसे आप लोग देख सकते हैं मेरे पास एक टपारिया का पिलास है, और आपको एक फेविक्विक ले लेना है। जैसे आप लोग देख सकते हैं मेरे हाथ में फेविक्विक है, इसको ले लेना है। साथ साथ आपको एक सुआ ले लेना है जो कि ड्रिल करके छेदेगा आपके प्लास्टिक फाइबर को, और उसके साथ साथ आपको एक तार ले लेना है। इस तार को लेने के बाद क्या होगा दोस्तों, आप लोग इससे सिलाई करेंगे। तो सबसे पहले जहाँ जहाँ कुर्सी टूटी है, जैसे मान लीजिए कुर्सी का टुकड़ा है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। कैमरामैन से मैं चाहूँगा कि दिखाएंगे इसको आप लोग को नज़दीक से थोड़ा, कि मैंने यहाँ सिलाई किया है। तो आप लोग यहाँ देख लीजिए सिलाई किया हुआ है। अभी मैंने इसको सिला है और फिर आपको इसको मैं लगा के दिखाऊंगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आप इसको जो फिट कर लेंगे, ये कुर्सी के टुकड़े को, तो फिट करने के बाद आपको इस पर फेविक्विक लगाना है। फिट हो गया दोस्तों, उसके बाद आपको फेविक्विक से ऐसे ऐसे करके चारों तरफ इसको लॉक कर देना। लॉक करने से होगा क्या कि जब आप सिलेंगे तो भागेगा नहीं। जब भगेगा नहीं तो आप आराम से सिल लेंगे। क्योंकि ये कुर्सी यहाँ से यहाँ तक टूट गई थी तो मुझे काफ़ी दिक्कत हो रही थी बैठने में, तो मैं सोचा कि इसको सिल दूँ। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ भी सिलाई में किया हूँ। इस प्लास का काम क्या है दोस्तों, इस प्लास का काम है तार को काटना। जैसे आप तार को जैसा आप साइज चाहेंगे वैसा साइज मिलेगा आपको। तो यहाँ से ऐसे कट कर लेंगे, जितना साइज आपको चाहिए उतना साइज ले लेंगे। और इस सुए का काम है दोस्तों ड्रिल करना। सबसे पहले मैं दिखा दूँ, जैसे मैंने इसको ड्रिल किया हुआ है अभी, तो इसमें ड्रिल करके आप लोग देख सकते हैं यहाँ मैंने ड्रिल किया है 1 2 3। ड्रिल करने के बाद इसमें आप तार को डालेंगे, डालने के बाद आप इसको लॉक करेंगे। उसके बाद प्लास के माध्यम से इसको आप जो है कि ऐसे पकड़ के मोड़ देंगे, ऐसे पकड़ के आप मोड़ देंगे। इससे कुर्सी टाइट हो जाएगी और पुनः उसी तरह हो जाएगी। थोड़ा सा देखने में दिक्कत होगा, लेकिन दोस्तों देखने में दिक्कत होगा लेकिन आपको बैठने में दिक्कत नहीं होगा। तो आप अच्छे तरीके से जोड़ लीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और जो नए यूजर मेरा चैनल देख रहे हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से दबा दीजिएगा। जय हिंद, धन्यवाद।